हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अच्छा जी दोस्तों, आज जो है ना माशाल्लाह धूप निकल गई है और माशाल्लाह यासीन साहब भी आ गए हैं, शुएब भी आ गए हैं। सर कैसे हैं? ठीक। तो भाई कह रहे हैं हम मेरे अभी के बच्चे दिखाएं, इनको वो भी दिखाने हैं। तो पहले जो है ना हम अपने पिजन खोल लें। तो सारे जो है ना पैक किए हुए हैं, ये देखें। आए चलो जी लॉक खोल लेते हैं। माशाल्लाह जी देखें। और ये जो सी शराजी का ये मेल है क्या है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत होता जा रहा है यार। ये मेरे ख्याल से मेल है। कौन सा? वो मेल है ना आगे? हाँ जी। वो मेल है यार माशाल्लाह बहुत खूबसूरत होता जा रहा है। माशाल्लाह सब पिजन बाहर आ गए हैं, अंदर देखते हैं क्या सूरत हाल है। मोर भी आ गए हैं बाहर। और हमारा चिक्स किधर गया है जी? वो रहा जी, ये देखें जी। इसके पौध में जो सी है ना पराली आई हुई है, अंदर जो सी है ना सारी हमने पराली डाल दी हुई है। चलते हैं अंदर। हेलो जी, देखते हैं क्या सूरत हाल है जी। ये देखें इधर से भी सारी जाली जो सी है ना ये करने लग गए हैं ख़राब। हाँ तो इनका भी ना कुछ सोचना पड़ेगा। ये किसका बच्चा? ये वाला वाइट किंग जोन से है ना शरादी, उनका। इधर कुछ नहीं है जी, ये बैठी हुई है। अंडे भी हैं इधर। किधर अंडे हैं? ये किसने दिए हैं? ये वाइट शरादी के हैं। बाकी जी ये देखें माशाल्लाह। और ये ऑस्ट्रेलियन आ गए हैं। किन्होंने? ये बाहर फेंक दिए हैं ख़राब, पता नहीं मैंने चेक नहीं किए। यासीन इसमें चिक्स कौन सा है? वो देखो वो ऊपर गया। कौन से वाला? वो ऊपर जो साइड, वो लास्ट वाला बताएं सर। मुझे क्या पता हो। आपको क्यों नहीं पता? दिया है उसने अंडा? एक दिया हुआ है। बताओ यार कौन सा चिक्स है? मुझे खुद नहीं पता है। शायद वो वाला हो जो सब ऊपर गया, ये वाला। वो वाला? हाँ वो येलो कलर। ओ मेरा भाई जा छुट्टी कर जाके, ऐ बैठा है बच्चा। ये तो तोता है। देखो देखो देखो। वो भी बच्चा है। कौन से वाला? वो जो सभी भी। नहीं वो तोती है, वो बड़ी तोती है ये जो सी वाइट कलर जी। नहीं वो तोता है, हाँ वो देखो। वो तोता है, वो बड़ा है। और ये चिक्स है, ये अपने बाप पे गया है, वो बैठा हुआ है उसका बाप। देखा? उसको क्या हुआ? वो कौन है? बीमार है। भी उसको भी चेक करते हैं। बाकी इधर फिंच मेरे ख्याल से इधर अंडे दिए हुए हैं इसने, हम चेक नहीं करेंगे। लास्ट टाइम भी हमने चेक किए थे तो जो से थे ना एग गायब हो गए थे। इधर आए हुए हैं 2 एग। और ये एक माशाल्लाह चिक्स है। नीचे भी कुछ भी नहीं आया। चलते हैं बाहर, इनको दाना वगैरह डालते हैं। ये देखें जी, मोड़ जोन से है ना बाहर निकालने से डरता हूँ मैं। और वो देखें ज़रा, अच्छा ही दोस्तों यासीन जोन से है ना आज आया है। और लास्ट टाइम शुएब था मेरे पास जब अजान ने हमें ये गिफ्ट किया था। आप थे ना? नहीं, ये उमेर था तो उसने हमें गिफ्ट किया था। और यासीन कह रहा है इसको जोन से है ना पकड़ के चेक करना है। यासीन पकड़ लोगे? पक्की बात है।
अरे माशाल्लाह सारी हलचल होने लग गई है। ये देखो, ये साइज में उससे छोटा है, वो जो सा पहले वाला ना। पहले वाला किधर गया? वो है। बैठा हुआ है। अगर हमने कोशिश करनी है उसके साथ सेम मादी मिल जाए, सेम नहीं, वाइट लगाओ ज़्यादा उसके साथ उसके साथ वाइट लगाओ और उस जैसे इसके साथ लगाओ। ये भी मेल है। चलो ये चेक करते हैं, अभी जाते हैं मार्केट। तो तो इसके पर हैं जितने हम कटे हुए हैं, हाँ पर काट आगे देते। उड़ तो ले। वो देखे मोर जोन से हमारा। मोड़ों को ना खोलने लगे हैं बाहर जोन से ना, इनको पट्टे वगैरह डाल देते हैं। चलो जी चलो, चलो आप बाहर चलो जी, आ जाओ आप भी। ओ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। वो जोन से ना अंदर चला गया। यासिन दरवाजा बंद करना। चलो आप भी बाहर चलो। चलो जी यासिन साइड पे ना। चलो जी चलो जी चलो जी चलो। अब इनको तंग ना करेंगे तो ये शाम तक यहीं पर घूमते रहेंगे। वो देखो ना, तो इनको जो है ना अब पट्टे डाल देते हैं। मैं लेके आया हुआ था, ये रख दिए हैं। ये रहे हमारे पिजन भी जो से है ना अब खाते हैं। यासिन इसके पीस करना छोटे छोटे। इधर डालने। हाँ पिजन भी खाएंगे, पट्टे भी खाएंगे। ये देखें। वो देखें सारे आ रहे हैं पिजन माशाल्लाह। ये खा भी रहे हैं। और अंदर उनको तोतों को भी डालते हैं। हाँ करते हैं अभी मोड़ों को बाहर डाल के ना। हमारे जो उनसे पिजन है ना वो पट्टे भी खाते हैं। ये यासिन डाल रहा है। यासिन पहले देखे हैं कहीं? पहली दफा देख रहा हूँ भाई मैं खुद। और मोड़ जो उनसे है ना इनको डालते हैं। ये सारे इनको डाल दूँ? हाँ जी ऊपर ही डाल आते हैं मोड़ों को। आह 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 आह। ये देखें जी, माशाल्लाह आज जो है ना धूप लग गई है, काफ़ी सुकून आ रहा है धूप में खड़े होके। बाकी इनको डाल दिए, ये खाते रहेंगे और इधर ही रहेंगे इंशाल्लाह, जाएंगे कहीं नहीं। चलते हैं हम नीचे जाके देखते हैं जी क्या सूरत हाल है। वो देखें पिजन खा रहे हैं। अंदर जो से हमारे पैरेट्स हैं ना उनको भी पट्टे वगैरह डालते हैं। अभी इधर ऑस्ट्रेलियन आ जाएंगे, वो भी खाएंगे माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, हमारे जो उनसे ऑस्ट्रेलियन है ना वो भी खा रहे हैं माशाल्लाह। ये देखें वो ऊपर से तोती भी आ रही है। अच्छे दोस्तों, काफ़ी जो है ना सुकून मिल रहा है माशाल्लाह। हमारे जो से ऑस्ट्रेलियन है, पैरट्स हैं, सब जो है ना पट्टे खाते हैं। और ये माशाल्लाह अपने अंडों के ऊपर आके बैठ गई है माशाल्लाह, अच्छी केयर कर रही है। और इधर एक फिंच भी हमारी बैठी हुई है मुझे लग रहा है। तो पट्टे जो से हैं वो ख़त्म हो गए हमारे पास। और ये देखें माशाल्लाह गुब्बारा हमारा। ये क्या है जी? मेल है वो, शराजी का। शराजी का मेल है। इतना देखो खूबसूरत है माशाल्लाह। रुक जा। और शुएब भाई ने क्या पकड़ा है जी? फीमेल। नहीं, ये तो किंग का मेल है, ये फीमेल है किंग की। हाँ इसकी फीमेल जोन सी है ना शराजी की, वो तो अपने अंडों के ऊपर बैठी हुई है। हाँ जी वो देखें, ये बच्चे हैं जो उनसे अजान ने हमें दिए हुए हैं। उसका सर अभी तक नहीं बाल है। वो नहीं आने उसके सर पे बाल।
माय गॉड, पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो, पकड़ लिया जी फाइनली। देखो उसको कैसे भूख लगी है। और हाँ जी करने लगे हैं उनको। हाँ जी चलो जी। तो अब जो है ना जी ऊपर चलते हैं, ऊपर जाके देखते हैं क्या सूरत हाल है। ये मुझे ढीली ढीली लग रही है ना, हल्की हुई है दिखाना। हाँ ये जो से हम सील लेके आए थे ना, ये हम अपने लिए उड़ाने के लिए लेके आए थे, लेकिन एक दो दफ़ा उड़ाए थे घर से, मज़ा आया था, झिड़कें पड़ी थी अच्छी खासी। तो फिर जो है ना हमने इनको पड़ काट के अंदर ही छोड़ दिया था। अब माशाल्लाह सारे पड़ इनके पूरे हो गए हुए हैं। कितने पीस लेके आए थे? 10। हाँ 10। तो अब देखते हैं कितने पीस है हमारे पास। हमने 4 बच्चे दिए थे ना चच फैसल को, 4 बच्चे हमने चच फैसल को दिए थे। एक ये है 4, एक ये बैठी हुई है 5 6 7 8 9 और एक वो अंडे के ऊपर बैठी है 10 पूरे माशाल्लाह। तो अब जो है ना ये देखें अभी भी लगे हुए हैं खाने। अच्छा दोस्तों आज जो है ना हमने मार्केट जाना है, शुएब भाई भी आए हुए हैं, यासिन भी आया हुआ है, मैंने बुलाया था इनको। हमने एक जोड़ा जो है ना पिजन का सेल करके आना है, पिजन सेल करके आते हैं, और एक जोड़ा जो है ना देसी मुर्गियों का सेल करके आना है, अंडे देती है जो सी, और हमने एक डक का जोड़ा सेल करके आना है, बड़ी डक का। चलते हैं आप जाके ऊपर आपको दिखा देते हैं। ये मोर है माशाल्लाह। चलते हैं अंदर देखते हैं। स्टिक पकड़ लें पहले। ये देखें माश जी, एक ने बिट ये है माशाल्लाह, और 2-3 इधर है, एक वो माशाल्लाह, 4 रैबिट्स है। हाँ जी सर देखे आपने रैबिट्स कैसे लगे हैं? ये जो उनसे है ना बच्चे अच्छे लगते हैं, जब ये बड़े हो जाते हैं ना फिर नहीं अच्छे लगते। बच्चे छोटे छोटे ऐसे भागते दौड़ते हैं। तो आज हमने जो उनसे ना एक ये वाला मुर्गा सेल करके आना है, और एक ये वाला मुर्गी वो वाइट वाली, इसको सेल करके आना है। इधर देख लेते हैं, एग तो नहीं आया कोई, नहीं जी अभी तो नहीं आया। और माशाल्लाह ये देखें हमारे बफ, यार हमारे पास जो है ना बफ भी 2 हैं, दोनों मेल है, इनका भी कुछ सोचेंगे। ये देखें कितना प्यारा है, छोटे छोटे से। जब मैंने देखे थे ना मेरे हाथ के ऊपर जो से ना 2 पूरे आ गए थे। यासिन भी आ गया। यासिन ये देखो, ओए वो केज बंद कर देते, वो बाबा भी आ गए हैं। ये वाली मुर्गी हमने सेल करनी है जी। इसने अंडा पिया था, ये अंडे दे पी जाती है, अंडे दे के पी जाती है। तो वो वाला मेल इसलिए हम सेल करने लगे, ये जो है ना बाइट करता है। हाँ अच्छा दोस्तों ये देखें, अब यासिन ने पकड़ लिया रैबिट का बच्चा। तो 2 जो है ना हमारे ये मामू के घर जाने हैं, बाकी इसको रख के ना अब सर वो पकड़ लें आप, जो सामने मेल देना है ये वाला, ये है। हाय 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 हाय, छुरी नहीं फेरनी काटेगा। पकड़ो सही पकड़ो।
इसको पकड़ता नहीं ना कोई, इसलिए ऐसे कर रहा है, जंगली हुआ हाय हाय हाय, इसके पंजे पकड़ लो। यासीन ने ऐसे पकड़ा जैसे इसको ज़िबा करने लगा है। देखो वो दिखाओ दिखाओ। ओए तू गया, यार अब आज तू गया। अब तू तो गयो। माशाल्लाह क्या कल किया यार। तो खाएंगे अभी तो जो पता है ना मैं नाश्ता कर लूँ और फ्रेश वगैरह हो जाऊँ, कपड़े चेंज करके फिर चलते हैं। मैं नाश्ता कर लूँ, क्या नाश्ता कर रहा हूँ। हम छोड़ रहे थे अभी कर हाँ। नाश्ता फिर। इसने अंडा देना है अभी। मैंने अभी पंजा मरवा लिया। दिखाओ। ओए। अच्छा दोस्तों, अब जो है ना मैं नीचे चलता हूँ, नीचे जाके पिजन देखते हैं। तो अपने ये वाले व्लॉग को ना इधर ही एंड करेंगे क्योंकि ज़्यादा लंबा व्लॉग हो जाएगा। मोर माशाल्लाह बाहर धूप में बैठे हुए हैं, ये देखो जी। वो गया है जी माशाल्लाह। तो मोड़ खैर इधर ही है, इंशाल्लाह कहीं नहीं जाते। माशाल्लाह यार क्या खूबसूरत लग रहे हैं, यकीन करें माशाल्लाह बड़ा मज़ा आ रहा है देखने का। ऊपर से 2 जोड़े हमने सेल करने हैं, उसके बाद नीचे से एक जोड़ा जो है ना हमने सेल करना है, ये ब्लैक वाला। तो बाकी अपने आज के व्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह सुबह मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह।